أرسلناك إلا رحمة للعالمين محبوب رب المشرقين والمغربين وجد الحسن والحسين المكي المدني القرشي الهاشمي المولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم وغاسب حقوقهم ومنكر فضائلهم وعظمتهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وخطابه المتين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير صلوات محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد عزیزان محترم ہم اس دنیا میں بھیجے گئے ہیں یہ دنیا ہماری منزل نہیں ہے یہ ہماری منزل کے درمیان کا وہ وقت ہے کہ جہاں پر ہمیں کچھ مہلت دی گئی ہے جیسے ٹرانزٹ ہمیں کہیں اور جانا ہے ہماری منزل کہیں اور ہے لیکن یہاں پر ہمیں اس لیے بھیجا گیا ہے کہ ہم اپنی منزل کو خود اپنے ہاتھوں سے لکھیں کہ ہم کو جانا کہاں ہے جنت میں جانا ہے یا جہنم میں جانا ہے اللہ کے انعامات حاصل کرنے ہیں یا اس کا عذاب جھیلنا ہے اچھے لوگوں کے ساتھ رہنا ہے یا برے لوگوں کے ساتھ رہنا ہے یہ سب ہمیں خود اپنے ہاتھوں سے لکھنا ہے ہاں توفیق الہی ضرور ہمارے شامل حال رہے گی لیکن جنت کیسے ملے گی جہنم سے کیسے بچیں گے اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں کچھ گائیڈ لائنز دی ہیں کچھ ہدایات ہمارے لیے کی ہیں اور بتایا ہے کہ جنت کا راستہ کون سا ہے اور جہنم کا راستہ کون سا ہے تو جو ہمیشہ رہنے والی جگہ ہے اس کا نام کیا ہے آخرت ہم فیہا خالدون کہ وہاں انسان ہمیشہ رہے گا تو اب ہمیں فکر یہ کرنی ہے کہ جو ہمارا ہمیشہ رہنے کا مقام ہے جو ہمارا ہمیشہ رہنے کی ہماری جگہ ہے وہ ایسی ہو کہ وہاں پر ہمیں کوئی تکلیف نہ ہو اگر ہم کسی جگہ چند دنوں کے لیے جاتے ہیں دو دن کے لیے جائیں ایک رات کے لیے جائیں تب بھی یہ کوشش کرتے ہیں کہ وہاں پر ہمیں کوئی پریشانی نہ ہو معلوم کرتے ہیں وہاں پر کون سا ہوٹل اچھا ہے کون سا ایریا اچھا رہے گا کہاں پر رہیں سب کچھ ہم پہلے سے معلوم کرتے ہیں پہلے زمانے میں لوگوں سے معلوم کرتے تھے آج کل جو ہے لوگ جا کے سرچ کر لیتے ہیں ویب سائٹ میں دیکھ لیتے ہیں کون سا ہوٹل اچھا ہے لوکیشن کون سی اچھی ہے کون سا ایریا اچھا ہے سب کچھ جانے سے پہلے توجہ جانے مطلب ایک رات رہنا ہے کہیں پر تین راتیں کہیں پر رہنا ہے دو راتیں کہیں پر رہنا ہے لیکن پہلے سے پوری تیاری ہوتی ہے کہ ہمیں وہاں پر کوئی تکلیف نہ ہو ہمارا ہوٹل کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے آس پاس جو رہنے والے لوگ ہیں وہ اچھے نہ ہوں اچھی لوکیشن پر ہونا چاہیے ہوٹل بھی اچھا ہونا چاہیے اس میں ساری سہولتیں بھی ہوں تو اگر ہم ایک رات کے لیے دو راتوں کے لیے تین رات کے لیے اتنی فکر کرتے ہیں اور تلاش کرتے ہیں کہ ہمیں وہاں پر کوئی پریشانی نہ ہو تو جہاں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے وہاں کے لیے ہمیں کتنی تیاری کرنی چاہیے اس آخرت کی زندگی کے مقابلے میں یہ جو ہماری زندگی ہے نا یہ خواب جیسی ہے کہ بس سوئے اور اس کے بعد جب اٹھے تو خواب ختم ہو گیا بہت کچھ دیکھا تھا خواب میں لہذا یہ جو مجلسوں کا سلسلہ ہے عزائے حسین علیہ السلام کا سلسلہ ہے امام حسین علیہ السلام نے کل دین کو بچایا تھا آج امام حسین علیہ السلام کا ذکر ہماری آخرت کو سنوار رہا ہے ہمارے ایمانوں کو بچا رہا ہے ہمیں اعمال نیک کی طرف دعوت دے رہا ہے یہ محرم کا چاند نمودار ہوتا ہے اور اس کے بعد ہم فرش عزا بچھاتے ہیں مولا حسین پر ماتم کرتے ہیں جناب سیدہ
हमारी मजलिस में तशरीफ लाती हैं, मासूमीन शरीक होते हैं, ये हम अपनी दुनिया में अपने आमाल को बेहतर करते हैं, अपने ईमान को बेहतर करते हैं और आखिरत में अपने जन्नत में अपने मकाम को बुलंद करते हैं। रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, बेटी फातिमा, अल्लाह सुभानहू व तआला ने कौम को पैदा किया है जिसकी औरतें हमारे खानदान की औरतों पर क्रिया करती हैं, जिसके मर्द हमारे खानदान के मर्दों पर रोते हैं। और ऐ बेटी फातिमा, ये सिलसिला खत्म नहीं होगा, एक नस्ल के बाद दूसरी नस्ल, तीसरी नस्ल, ये जनरेशन में सिलसिला चलता चला जाएगा, ये रोते रहेंगे। और फातिमा, जब कयामत का दिन आएगा तो वो जो औरतें होंगी उनकी शफाअत तुम करोगी और जो मर्द होंगे उन्हें मैं अपने हाथों से जन्नत में लेके जाऊंगा, उन्हें अपने हाथों से जन्नत में लेके जाऊंगा। कौन कह रहा है? शाफ़े महशर, शफीउल मुज़नबीन, रहमतुल आलमीन, अहमद मुज्तबा, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फातिमा, कयामत का दिन वो होगा कि जहां पर हर आंख रो रही होगी लेकिन जो मेरे हुसैन पर दुनिया में रोएंगे कयामत में उनकी आंखों में आंसू नहीं होंगे, वो जन्नत में हमारे साथ जाएंगे। तो इज़ान मोहतरम, ये फर्श अज़ा, ये आंखों से निकलने वाले आंसू, मैंने कहा हमें खुद से तायुन करना है, हमें खुद फैसला करना है हमें जाना कहां है। अगर हमें जन्नत में मकाम चाहिए है, अगर हमें जवारे रसूलुल्लाह चाहिए है, हमें जवारे मौला अली अलैहिस्सलाम चाहिए है, जवारे हसनैन चाहिए है, जवारे मासूमीन चाहिए है, तो फिर दुनिया में हमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मातम करना पड़ेगा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर रोना पड़ेगा। और हम इस फर्श अज़ा पर आए तो इसके मकाम को, इसकी मंजिलत को समझें। हम कहां आए, कहां बैठे हुए, आप मुझे बताइए, अगर हम कहीं जाते हैं, अगर हम अपने फ्रेंड्स के साथ जो हमारी एज के होते हैं उनके साथ जब बैठे होते हैं उनसे गुफ्तगू करते हैं तो हंसी मजाक करते हैं, लेकिन अगर कोई बुजुर्ग हमारे सामने बैठा हुआ हो जिसकी हम रिस्पेक्ट करते हैं तो कभी हंसी मजाक नहीं करते, क्योंकि ये बुजुर्ग बैठा हुआ है, फिर हम अदब के साथ बैठेंगे। लिहाजा फर्श अज़ा पर बैठिए अदब के साथ, क्यों? इसलिए कि इस फर्श अज़ा पर इमाम ज़माना तशरीफ़ लाते हैं, सलावात मुहम्मद वाले मुहम्मद। अब ज़ाहिर सी बात है कि इमाम से ज्यादा हमारे लिए मोहतरम और कौन हो सकता है, वो तशरीफ़ फरमाए, लिहाजा हमें इसका बहुत एहतराम करना चाहिए। और जब इमाम बारगाह के अंदर दाखिल हो तो जिस तरीके से नमाज में अल्लाहु अकबर कहा दुनिया पीछे रह गई, हम अल्लाह सुभान व तआला की बारगाह में हाजिर हो गए, हमने अपने नफ्स को, अपने ख्याल को, अपने दिल को हुजूर कल्ब के साथ अल्लाह सुभान व तआला के सामने पेश कर दिया। इसी तरीके से जब मजलिस हुसैन में दाखिल हो, कदम अज़ा खाने के अंदर जाए, तो अब ये ना सोचिए कि हम फर्श अज़ा पर आ रहे हैं, ये समझ लीजिए कि हम करबला में आ गए। ये हमारे सामने जरिए इमाम हुसैन नहीं है बल्कि करबला मौला में हम मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के रोजे के सामने बैठे, वो एहतराम होना चाहिए। ऐज़ान मोहतरम, वैसे भी पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस क्या इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तक़लैन किताब अल्लाह व इत्रती अहल बैती, मैं तुम्हारे दरमियान दो गरा कदर चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब है और दूसरे मेरी इत्रत अहले बैत। तो दो चीजें रसूलुल्लाह छोड़ के गए और दोनों की शान क्या है? कुरान पढ़ना सवाब, कुरान का सुनना सवाब, कुरान का देखना सवाब। ये जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद है, जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद करो तब भी सवाब, सुनो तब भी सवाब, है कि नहीं है? तो अब कुरान के लिए हुक्म क्या है? وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ, जब कुरान की तिलावत हो रही हो, जब कुरान पढ़ा जा रहा हो
तो उसे गौर से सुनो। कुरान की अगर तिलावत हो रही है, नहीं कि वो कुरान की तिलावत चल रही है, हम अपने बातें कर रहे हैं, कुरान की तिलावत चल रही है, हम मोबाइल के साथ बिजी हैं, कुरान की तिलावत चल रही है, हम कोई नहीं। जब कुरान की तिलावत हो रही हो तो हक कुरान ये है कि कुरान को गौर से सुनो, वस्तमियो लहू, उसे गौर से सुनो, वन से तू लाल लकुम तुरहमू, और खामोश रहो, बोलो नहीं। अब अगर तुम नहीं बोलोगे, कुरान को गौर से सुनोगे, बोलोगे नहीं, खामोश रहोगे, खामोशी के साथ कुरान को सुनोगे, तो क्या होगा? अल्लाह सुभानहु व तआला तुम्हारे ऊपर रहमत नाजिल करेगा। आगे नहीं बात समझ में? अगर कुरान की तिलावत हो रही है, हम बोल रहे हैं, तो कुरान का नुकसान नहीं है बल्कि हम अपना नुकसान कर रहे हैं। इसी तरीके से अगर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, एक अल्लाह की किताब है, दूसरे मेरे अहले बैत हैं, तो जब अहले बैत का जिक्र हो, जब हम मजलिस हुसैन में आए, तो हम यही सोचें कि यहाँ कुरान की आयात भी पढ़ी जा रही हैं, यहाँ हदीसे पैगंबर भी बयान की जा रही हैं, यहाँ अहले बैत का तज़किरा भी हो रहा है। लिहाजा जिस तरीके से कुरान की तिलावत के वक्त इंसान को खामोश रहना चाहिए, इसी तरीके से मजलिस हुसैन में भी खामोशी के साथ जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को सुनना चाहिए। मोहतरम, ये जो दो मौके है ना, मैं इससे पहले अर्ज कर चुका हूं आपके सामने, लेकिन मैं बात को रिपीट कर रहा हूं, बहुत पहले कभी जिक्र किया होगा, शायद कोई शख्स मौजूद ना हो, ये दो चीजें ऐसी हैं, दो मकामात ऐसे हैं कि जहां आप कोई अमल ना कीजिए, लेकिन उसके बाद भी जो आप सांस लेते हैं, जो आपकी ब्रीथिंग होती है, जो आप ब्रीथ करते हैं, ये आप कुछ ना बोलिए जुबान से, खामोश बैठे रहिए, लेकिन जो भी सांस आएगी, ये सांस क्या कहेगी? सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, तस्बीह का सवाब हर सांस। कौन सी? एक जब इंसान माह मुबारक रमजान में रोजे की हालत में होता है, शर्त यह है कि किसी की गीबत ना कर रहा हो, और दूसरी मंजिल यह है कि जब इंसान मजलिस हुसैन में आके बैठ जाए, सिर्फ बैठा हुआ है, अभी मजलिस शुरू भी नहीं हुई है, अभी जिक्र शुरू भी नहीं हुआ है, लेकिन सिर्फ फर्श हुसैन पर बैठा हुआ है, मजलिस हुसैन का सदका यह है कि अब जो जो सांस आएगी, ये सांस नहीं होगी बल्कि तस्बीह परवरदिगार होगी, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। मोहतरम, ये हमारा फरीजा है कि हम खुद भी एहतराम फर्श अदा करें, और साथ साथ अपने बच्चों को ये तहजीब सिखाएं कि तहजीब अदा क्या है, तहजीब फर्श अदा क्या है, किस तरीके से बैठना चाहिए, फजाइल कैसे सुनने चाहिए, मसाइल कैसे सुनने चाहिए, उनका जिक्र किस तरीके से करना चाहिए, मातम कैसे करना चाहिए। इसलिए कि ये वो रास्ता है, हुसैन का रास्ता, वो रास्ता है जो अल्लाह के रास्ते से मिलाता है, ये सिराते मुस्तकीम है, ये अज़ा खाने मस्जिद तक पहुंचाते हैं, ये अज़ा खाने हुर बनाते हैं, ये अज़ा खाने जन्नत तक पहुंचाते हैं। मजलिस इमाम हुसैन की हो रही है, लेकिन हम बात किस चीज की कर रहे हैं? जन्नत की बात कर रहे हैं ना। इंसान की कामयाबी क्या है? मैंने अर्ज किया कि अगर हम दो चार दिन के लिए कहीं जाते हैं, तो ये सोचते हैं कि अच्छी जगह हो, कोई जहमत ना हो, कोई परेशानी ना हो, अच्छा होटल हो, खाने पीने का इंतजाम अच्छा हो, लोग अच्छे हो आसपास में। तो अब अगर हमको चाहिए है कि जन्नत में जाएं और जवारे मासूमी नसीब हो, तो उसके लिए क्या करना होगा? उसके लिए सक्सेसफुल लाइफ हमारी, यानी जिंदगी इस तरीके से गुजारें कि हम कामयाब हो जाएं। कामयाब कैसे होंगे? ज़ालिकल फौतुल कबीर। वो कामयाबी कौन सी है? जो बड़ी कामयाबी है वो है जन्नत का हासिल करना, पैराडाइज, जन्नत। अगर इंसान को जन्नत मिल गई, कामयाब हो गया, जाहिर सी बात है ना, वहां अजाब होगा, ना खौलता हुआ पानी होगा, ना जो मलाइका हैं उनके कोड़े चल रहे होंगे,
ना आग में जलाया जा रहा, वहां क्या जन्नत की नेमतें, जन्नत तसव्वुर भी नहीं कर सकते हम लोग कि वहां पर नेमतें कैसी हैं। वहां की नेमतों की शान ये है कि आपको किसी को कहना नहीं है कि मेरा जो है वह अनार खाने के लिए जी चाह रहा है, मेरा एप्पल खाने के लिए जी चाह रहा है। जिस चीज की तमन्ना दिल में होगी चीज खुद ब खुद आपके सामने हाजिर हो जाएगी। और कितनी पाकीजा जगह है जन्नत। जन्नत की पाकीजगी का आलम यह है कि वहां पर कोई नजासत नहीं होगी। इंसान खाएगा पिएगा सब कुछ, लेकिन वहां पर कोई वॉशरूम नहीं होगा, कोई टॉयलेट नहीं होगा। किसी ने इमाम से सवाल किया, आप लोग ये कहते हैं कि इंसान जन्नत में सारी नेमतें खाएगा पिएगा सब कुछ करेगा, लेकिन उसके बावजूद फुजला नहीं करेगा, इस स्टूल यूरिन वगैरह कुछ नहीं होगा, तहारत होगी। अब देखिए ये मासूम की जरूरत क्यों है, मासूम की जरूरत क्यों है। इस्लाम का नजरिया क्या है कि जन्नत में गंदगी नहीं होगी, नजासत नहीं होगी। तो मासूम ने, अब वो पूछ रहा है जो सवाल करने वाला है क्रिश्चियन है, वो सवाल कर रहा है कि आपका ईमान ये है कि नहीं होगा वहां फुजला, गंदगी नहीं होगी। कोई दुनिया में आप इसकी मिसाल दे सकते हो, कोई एग्जांपल है, तवज्जो चाहता हूं। अब ये मासूम की जबान है। इमाम ने कहा हां दुनिया में मासूम है, दुनिया में मिसाल है। का कौन सी मिसाल है? का तुम्हें मालूम नहीं है शिकमे मादर के अंदर, मां के पेट के अंदर जब बच्चा होता है वो गिजा हासिल करता है, लेकिन कोई फुजला जाहिर नहीं होता। जो खुदा शिकमे मादर के अंदर बच्चे को गिजा देने के बाद उसके उसे फुजले से दूर रख सकता है, वही खुदा जन्नत में सब कुछ खिलाने के बाद इंसान को गंदगी से दूर रख सकता है। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो ये जन्नत पैराडाइज। अब ये जो पैराडाइज जन्नत जो है, जन्नत हमने मैंने कहा जन्नत, हम यहां कहा जन्नत, जन्नत गार्डन, जन्नत बहुत सारे गार्डन्स बगीचे, और कौन से बगीचे, जिनके नीचे नहरें जारी होंगी, सबको मिलेंगी। कहा नहीं, इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, बेशक जो लोग ईमान लाए हैं मोमिन होंगे, और सिर्फ ईमान भी नहीं उसके साथ नेक अमल भी करेंगे, अच्छे काम अंजाम देंगे, तो फिर उन्हें इनाम में ये चीज मिलेगी, और ये उनका इनाम जो है ये बहुत बड़ी सक्सेस होगी उनके लिए। तो ऐज़ाने मोहतरम पहली चीज क्या है? फेथ, हमारा अकीदा, हमारा ईमान सही होना चाहिए। अगर ईमान सही नहीं है तो फिर मैंने अर्ज किया था कि दुनिया में अगर हमने कोई नया काम किया है दुनिया में उसका हमको फायदा मिल सकता है, लेकिन आखिरत में कोई फायदा नहीं। وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، جو اسلام کے علاوہ کوئی دوسرا دین اختیار کرے گا آخرت میں اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، تو خسارے میں ہوگا، نقصان، لوزر ہوگا۔ تو ایک طرف سکسیس کی بات ہے، ایک طرف لوزر کی بات ہے۔ سکسیسفل کون ہے، لوزر کون ہے؟ جو صاحب ایمان ہو اور نیک کام کرے یہ کامیاب۔ अच्छा अल्लाह पर ईमान ले आए, अल्लाह है, खुदा है, खालिक है, मान लिया, काफी है का नहीं? काफी नहीं है। सिर्फ खुदा मानना काफी नहीं है, अल्लाह को मानना काफी नहीं है, बल्कि उसके साथ एक और शर्त है। क्या? अल्लाह को बाद में, पहले ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई माबूद नहीं है सिवाय अल्लाह के, कोई भी ऐसा नहीं है जिसकी वर्शिप की जाए, जिसकी इबादत की जाए अल्लाह के अलावा, बस वही माबूद है। तो अगर किसी ने पार्टनर बना लिया अल्लाह का, अल्लाह का किसी को पार्टनर बना लिया कि नहीं अल्लाह भी है, मसलन जैसे कुछ क्रिश्चियंस में लोग कहते हैं जनाबे वो तसलीस के कायल हैं, अल्लाह को भी खुदा मानते हैं, जनाब ईसा को भी खुदा मान लिया, खुदा का बेटा, जनाब मरियम को भी उसमें शामिल कर लिया। कुछ लोगों ने सैकड़ों खुदा बना लिए, कुछ ने हजारों खुदा बना लिए। तो ये सबके साथ मानना ये काफी नहीं है, बल्कि एक खुदा को मानना
वहदहु ला शरीक ला, वो ऐसा एक कि जिसका कोई शरीक नहीं है। ये शर्त है कि पार्टनर का तसव्वुर भी ज़हन में नहीं है। जनाबे लुकमान, जिनके नाम पर कुरान मजीद में सूरा मौजूद है पूरा, उन्होंने बहुत सारी नसीहतें की अपने बेटे को, उसी उन्हीं नसीहतों में से एक नसीहत जो अल्लाह सुभान व तआला ने उसी सूरे के अंदर बयान की, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, ऐ मेरे बेटे अल्लाह का किसी को पार्टनर मत बनाना, अल्लाह का किसी को शरीक मत बनाना। इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, इसलिए कि शिर्क जो है वो जुल्म अज़ीम है। सिर्फ जुल्म नहीं है बल्कि जुल्म अज़ीम, और शिर्क वो गुनाह है कि जिसकी माफी नहीं है, अल्लाह माफ नहीं करेगा। अगर कोई इंसान मुशरिक मर जाए अल्लाह उसको माफ नहीं करेगा। शिर्क की मंजिल, अब देखिए मैं थोड़ा सा आपको कि एक है शिर्क, एक अल्लाह के अलावा किसी को माबूद मान लेना, एक है अल्लाह के ऊपर भरोसा करना, तवक्कुल करना अल्लाह के ऊपर। नमरूद कौन है? नमरूद वो है कि जो खुदाई का दावा करता है कि मैं खुदा हूं। जनाबे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की विलादत होने वाली है, जो नजूमी थे, जो स्टार्स का इल्म रखते थे, उन्होंने नमरूद से ये कहा कि एक ऐसा बच्चा पैदा होने वाला है, बेबी बॉय, कि जो तेरी हुकूमत का खात्मा कर देगा, उसके आने के बाद तेरी हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। नमरूद ने कहा ठीक है, अगर बच्चा रहेगा तभी तो हुकूमत का खात्मा करेगा, लिहाजा वो जो जुल्म का हमेशा तरीका रहा है वही तरीका इख्तियार किया। क्या? कि बच्चे को, जो बच्चा भी पैदा हो, जो लड़का पैदा हो, उसको कत्ल कर दिया जाए। अब लड़के कत्ल किए जाने लगे, कत्ल होते रहे, लेकिन अल्लाह सुभानहू व तआला को अपने खलील को बचाना था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की विलादत भी हुई, और जब विलादत हुई तो जनाबे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालदा को ये इल्का किया गया, उनके दिल में ये चीज पैदा की गई कि उन्होंने बच्चे को ले जाके एक केव के अंदर, एक गार के अंदर, गुफा के अंदर ले जाके छोड़ दिया। अब आप सोचिए, छोटा बच्चा, जो बच्चा भी पैदा हुआ है, कितना नाजुक होता है, जरा सा कुछ हो जाए तो आजकल तो डॉक्टर कहते हैं यहां रख दो, ये कर दो, वो कर दो। अब वो पैदा हुआ है तो वो छोड़ के आ गई कहां? गार के अंदर। कोई मुनिस नहीं, कोई हमदम नहीं, लेकिन जिसका मुनिस खुदा हो उसे किसी की जरूरत भी नहीं होती। और वो जो गार का दरवाजा था ना, उसे ही बंद कर दिया, वहां पत्थर लगा दिया, बंद कर दिया, चली आई। दूसरा दिन हुआ, गई, हटाया पत्थर, अंदर गई, बेटा सलामत है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अब जाती थी दूध पिलाने के लिए ना, लेकिन जब एक दिन गई तो क्या देखा कि जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने अंगूठे को चूस रहे हैं। अच्छा, ये अंगूठा चूसना जो है, अक्सर बच्चे जो अंगूठा चूसते हैं, लेकिन फर्क क्या था कि जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो अंगूठा चूस रहे थे वो अंगूठा नहीं चूस रहे थे, बल्कि उस अंगूठे के अंदर से दूध जारी था। यानी अल्लाह सुबहानहु व तआला ने जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए गिजा का इंतजाम कर दिया। मादर इब्राहिम, तुमने हम पर भरोसा करके अपने बेटे को हमारे भरोसे पर छोड़ दिया है, बेटे को छोड़कर जाना तुम्हारा काम है, बेटे को बचाना हमारा काम है, तुम्हें रिजा के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, मुतमैन हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो ये तकलीफ नहीं है। वरना माँ कैसे, हर वक्त तो नहीं जा सकती नहीं, अगर जाएंगी लोग देखेंगे कि जा रही है केव के अंदर जा रही है, तो फिर लोग उसके बाद में जाके खबर कर देंगे नमरूद को, तो वो मौका पा के जाती थी कभी, तो अब वो इतनी हो रही कि चलो कम से कम बच्चे का दूध का इंतजाम तो हो गया। 7 साल गुजर गए, जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहाँ हैं? गार के अंदर। 7 साल तक लोगों की नजर से दूर। जब 7 साल हो गए, एक दिन गई माँ, तो जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, अब देखिए आप एक बात याद रखिएगा, वो बातें मैं अभी छोड़ रहा हूँ, इंशाल्लाह फिर मौका मिला तो अर्ज़ करूँगा आपकी खिदमत में, कि जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वाकया भी लिखा है, नहीं उन्होंने सितारे को देखा और पूछा क्या ये मेरा रब है,
चांद को देखा, पूछा ये क्या मैं, मेरा ये रब है, तो वो चीज़ें क्या, वो दलीलें कायम कर रहे थे लोगों के ऊपर कि जो खुदा होता है, जो परवरदिगार होता है, उसकी शान क्या है। लिहाजा अपनी माँ से पूछा, हमारा खालिक कौन है, हमें पैदा करने वाला कौन है। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालदा ने यह कहा, देखिए वो बड़ी दलील पेश कर रहा हूं बच्चे, खासतौर से बच्चे से। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालदा ने कहा कि नमरूद ये कहता है कि वो खालिक है, वो पैदा करने वाला है। इसका मतलब उन्होंने ये नहीं कहा कि हमारा पैदा करने वाला नमरूद है, उन्होंने कहा नमरूद ये कहता है, यानी इसका मतलब ये कि नमरूद जो कहता है वो अलग है और जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की माँ का अकीदा अलग है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की माँ उसी को खुदा जानती है जो खुदा है, का नमरूद ये कहता है कि वो हमारा पैदा करने वाला है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा फिर नमरूद से ये पूछना चाहिए कि तेरा पैदा करने वाला कौन है। तवज्जो नहीं किया, अगर नमरूद ये कहता है कि मैं पैदा करने वाला हूं तो नमरूद से ये पूछो कि तेरा पैदा करने वाला कौन है, यानी तू खुद किसी और का मोहताज है। तो जाने मोहतरम ये जो मंजिल है, अब यहां पर मैं बात को रोक के इंशाल्लाह कल फिर बात को कंटिन्यू करूंगा कि तो शिर्क वो बीमारी है, वो गुनाह है कि जो इंसान अगर मर गया शिर्क की हालत में तो फिर उसके लिए माफी नहीं, जहन्नम उसका ठिकाना है। लेकिन अगर हम ऐसे माशरे में रह रहे हैं, ऐसे समाज में रह रहे हैं कि जहां पर हमारे साथ दूसरे लोग हैं, तो हमारा फरीजा क्या है, हम उनसे दूरी इख्तियार करें, हम उनसे अच्छा रिलेशन ना रखें। नहीं, अब ये अमल की मंजिल है। कहा नहीं, मुशरिक से दुश्मनी मत रखो, शिर्क को बुरा समझो, मुशरिक को बुरा मत समझो। इस्लाम ने कहा अगर जो नेबर्स हैं, तुम्हारे पड़ोसी हैं, उसके हकूक बयान किए गए, उसके ये राइट्स हैं। ये नहीं कहा कि अगर मुसलमान पड़ोसी हो तो, शिया पड़ोसी हो तो, मोमिन पड़ोसी हो तो, नहीं, जो भी तुम्हारा पड़ोसी है उसका तुम्हारे ऊपर ये हक है, ये हक है। और इतने हकूक बताए हैं कि मौला अली इस्लाम फरमाते हैं कि जब रसूलुल्लाह हकूक बता रहे थे तो मुझे लगा कहीं ऐसा ना हो कि रसूलुल्लाह ये कह दे कि मीरास में भी पड़ोसी का हक है। इतने राइट्स हैं नेबर के, जो हमारा पड़ोसी है उसके इतने हकूक हैं। तो नहीं कहा गया ना कि वो मुशरिक है या काफिर है या मोमिन है, यहूदी है, क्रिश्चियन है, कौन है, कोई भी हो, जो नेबर है उसका हक है। और इसीलिए आप तारीख इस्लाम में देखिए कि जो आले मोहम्मद का किरदार है, उन्होंने कभी मुशरिक को बुरा नहीं समझा, नहीं, लफ्जों को बदल के कहूं, उन्होंने मुशरिक को कत्ल नहीं किया बल्कि शिर्क को कत्ल किया है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मक्के के अंदर जो लोग शिर्क करने वाले थे, मुशरिकीन थे, पैगंबर ने उनसे दुश्मनी नहीं की बल्कि उनके साथ ऐसा सलूक किया कि वो सोचने पर मजबूर हो गए कि नहीं, ये वाकई अल्लाह का रसूल है, जिन्हें तौफीक हो गई उन्होंने कलमा पढ़ लिया, और जिन्हें नहीं भी तौफीक हुई उनके साथ भी रसूलुल्लाह का बर्ताव ये था कि पैगंबर हिजरत करके जा रहे हैं, कत्ल की प्लानिंग हो रही है, उसके बावजूद भी जो मुशरिकीन हैं, कुफार हैं, उनकी अमानतें रसूलुल्लाह के पास मौजूद हैं। और पैगंबर ने ये नहीं कहा, कह रहे ये तो मुशरिकीन है, सारा माल ले लो चलो काम आ जाएगा, नहीं, मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा तुम मेरे बिस्तर पर सो, और ये जो अमानतें हैं जो उनके मालिक हैं उन पर उनको दे के आना। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम जिस माशरे में, जिस समाज में, जिस सोसाइटी में रह रहे हैं, अगर हमारा कोई नेबर गैर मुस्लिम है तो हमारी जिम्मेदारी और ज्यादा हो जाती है। अगर हमारा नेबर कोई मुस्लिम है, कोई शिया है, और अगर हमारा कोई ऐसा अमल होता है जिसकी वजह से उसको तकलीफ होती है, या हमारे किसी ऐसे अमल को देखता है कि जिससे उसके दिल में हमारे लिए नफरत पैदा होती है, तो अगर शिया होगा, मुस्लिम होगा, तो उसे नफरत हमसे होगी, लेकिन अगर कोई गैर शिया होगा, गैर मुस्लिम होगा,
तो वो सिर्फ हमसे नफरत नहीं करेगा बल्कि ये सोचेगा कि इनका दीन कैसा है, ये क्यों ऐसा अमल कर रहे हैं। लिहाजा हम जहां पर रहें, हम अपने पड़ोसी को भले ही इस्लाम का कलमा ना पढ़वा सके लेकिन इस्लाम की अजमत का कलमा जरूर पढ़वा दें कि वो कहे कि हाँ वाकई मुसलमान अमानत में खयानत नहीं करते, मुसलमान किसी का हक नहीं लेते। आप देखिए कुरान मजीद सूरह दहर हलता, जल्दी से मैं से इशारा करके आगे बढ़ रहा हूं। अल्लाह सुभानहु व तआला ने अहले बैत अलैहिस्सलाम की फजीलत को बयान किया, क्या वायुतिमुन तअमा अला हुब्बिहि मिस्कीनं व यतीमं व असीरा। ये वो लोग हैं कि जो अल्लाह के लिए अल्लाह की मोहब्बत में, देखिए अमल की मंजिल है कि यहां पर ये नहीं कह रहे हैं कि हम अल्लाह की मोहब्बत में कर रहे हैं बल्कि अल्लाह ये कह रहा है कि वो लोग अल्लाह की मोहब्बत में खाना खिलाते किसे, यतीम को, मिस्कीन को और असीर। असीर किसे कहते हैं? असीर कहते हैं जो कैदी हो। कैदी कौन होता है? अब मदीने के अंदर जो मुसलमान हैं, असीर कौन होते थे? जब जंग हुई तो अगर किसी कोई दूसरा आदमी जो जंग करने के लिए आया था नॉन मुस्लिम, उसने जंग की मुसलमानों के साथ और वो उसमें गिरफ्तार कर लिया गया, अब ये कौन है? ये है असीर। यानी इसका मतलब ये जो असीर है वो मुसलमान नहीं, वो कलमा को नहीं है, वो रसूलुल्लाह को मानने वाला नहीं है, वो कुरान को मानने वाला नहीं है। लेकिन कुरान कसीदा अहले बैत का पढ़ रहा है कि ये वो हैं जो यतीम को, मिस्कीन को, असीर को खाना खिलाते हैं। यानी इसका मतलब ये है कि मदीने के अंदर उस जमाने में भी आले मोहम्मद के घराने की खासियत ये थी कि इनके दरवाजे से कोई नॉन मुस्लिम भी खाली हाथ नहीं जा सकता था, और मांगने के लिए भी इसी दरवाजे पर आया रता भी हो गई। कल बात हो रही थी करबला जाने की, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला पहुंचे, पहला काम क्या किया इमाम ने? जब वहां पहुंचे इमाम का की सवारी रुकी और इमाम ने वहां बुलाया अतराफ के लोगों को, पूछा कि जगह का नाम क्या है? कहा इसे गाजरिया कहते हैं, इसे नैनवा कहते हैं। इमाम ने कहा कोई और नाम भी है? शत्ते फुरात कहते हैं। कोई और नाम भी है? कहा हाँ, इसको करबो बला कहते हैं। इमाम ने कहा बस हमारी मंजिल आ गई। बुलाया, जमीन खरीदी। आप मुझे बताइए इमाम को कितने दिन रहना है? दो मुहर्रम के इमाम हुसैन पहुंचे, 10 मुहर्रम को शहीद हो गए। इमाम हुसैन अलैहि सलाम का टोटल जो कयाम है करबला में वो कितना है? 9 दिन। और करबला जो है वो जंगल है, लेकिन इमाम हुसैन अलैहि सलाम ने पहले उस जमीन को खरीदा और जमीन को खरीद के ये बताया कि देखो मेरे मानने वालों, मेरे चाहने वालों, मेरे मातम करने वालों, एक बात का ख्याल रखना, हुसैन ये भी नहीं चाहता कि उसके खून का एक कतरा, उसके ब्लड का एक ड्रॉप भी किसी की गस्बी जमीन के ऊपर गिरे। लिहाजा पहले जमीन को खरीद रहा, उसके बाद करबला को आबाद कर रहा। यानी करबला आबाद की अपनी जमीन के ऊपर, बाद में हिबा कर दी। इसका मतलब क्या है? इमाम हुसैन बता रहे हैं कि अगर मेरा फर्श बिछाना तो एक बात का ख्याल रखना कि उसमें कोई गस्बी चीज शामिल ना हो, किसी का हक उसके अंदर ना हो। अजीजों बस मैंने आपकी जहमत तमाम की। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पहली मुहर्रम इमाम करबला के करीब पहुंच चुके हैं, इधर इमाम का काफिला है, उधर हुर 1000 की फौज दिए इमाम का ताकुब कर रहा है चारों तरफ से, इमाम के इमाम कहीं और किसी रास्ते को ना चले जाए। उधर से एक छोटा सा काफिला और आता है, उस काफिले के अंदर 3 अफराद हैं, 3 लोग हैं। एक जनाब बहमे कलबी, 25 साल की उम्र है, 17 दिन पहले शादी हुई है, जौजा साथ में है और माँ साथ। काफिले को देखा, देखिए किरदार की मंजिल है, किस तरीके से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जुल्मत से नूर की तरफ बुला रहे हैं। काफिले
काफिले को देख रहे हैं, माँ बेटे में गुफ्तगू होती है कि कौन लोग हैं जो अपने बच्चों के साथ निकले हैं, अपनी औरतों के साथ निकले हैं, इनका पीछा क्यों किया जा रहा है, इनका ताकुब क्यों किया जा रहा है, ये फौज इनके पीछे क्यों जा रही है। किसी सिपाही से पूछ लिया, ये जो है ये काफिला किसका है, कहिए फरजंदे फातिमा का काफिला है, हुसैन इब्ने फातिमा का। वही हुसैन जिसे मुबाहला में रसूलुल्लाह लेके आए थे। कहा हाँ जी वही हुसैन, तुम कैसे जानते हो। कहा हमारी कौम में जब भी कभी मुबाहले का तस्करा होता है तो हुसैन का जिक्र भी होता है, पैगंबर अपने नवासे को लेके आए थे, ये वही हुसैन है ना, फातिमा का बेटा। कहा वही है। कहा तुम इसका पीछा क्यों कर रहे हो। कहा कि बहुत अगर बैत करेगा ठीक है वरना कत्ल कर देंगे। गुनाह क्या किया है इसने। कहा गुनाह क्या है, ये तो हाकिम को हाकिम ही नहीं मानता, तुम्हारा हाकिम कौन है। यजीद, यजीद इब्ने माविया मैसूना का बेटा। कहा कहा वाह हो तुम्हारे ऊपर, तुम कौन से दीन को फॉलो कर रहे हो कि मैसूना के बेटे के लिए फरजंदे फातिमा के दुश्मन बने हुए हो। अब ये बात हो गई, माँ के पास गया, माँ से कहा अम्मा ये जो काफिला है ना ये फातिमा के बेटे का काफिला है, ये हुसैन का काफिला है। कहा ये जो ताकुब कर रहे कौन है। कहा ये भी कलमा पढ़ने वाले हैं। एक मरतबा माँ बेटे से कहती जनाब कमर, माँ का नाम है कमर, बेटे से कहती बेटा मुसलसल एक ख्वाब देख रही थी, ताबीर समझ में नहीं आ रही थी कि मतलब क्या है, लेकिन अब मतलब समझ में आ गया, बेटा चलो इमाम हुसैन के पास चलो, हमें हुसैन के कदमों में जाना है। बेटे ने कहा अम्मा कौन सा ख्वाब देखा था आपने, आप कुछ ख्वाब की बात कर रही थी। कहा बेटा मैं मुसलसल ख्वाब में देख रही हूँ कि कभी जनाब मरियम आती है और कहती है कमर हमें रसूल की बेटी के सामने सुर्खरू कर देना, हमें शर्मिंदा मत करना, और कभी जनाब फातिमा जहरा आती है और कहती है मेरी बहन मरियम की बात को ध्यान से सुनना, मेरे लाल की नुसरत करना। मेरी बात समझ में नहीं आ रही थी, मैं तो क्रिश्चियन हूं, मैं ईसाई हूं, मसीह हूं, लेकिन फातिमा जहरा का मुझसे क्या ताल्लुक है, जनाब मरियम मुझसे क्या करी, अब मेरी समझ में आ गया। चलो बेटा हम मौला हुसैन के कदमों में चलते हैं, हम जनाब मरियम की तमन्ना को पूरा करेंगे। जनाब बहे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में आए, और आने के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहा मौला हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। इमाम फरमाते हैं बहे माँ ने ख्वाब सुना लिया, माँ का ख्वाब सुन के आ गए, भाई आ जाओ कलमा पढ़ो मुसलमान हो जाओ हमारे नासरों में शामिल हो जाओ। हाँ आजादार हो, अब ये लोग भी शामिल हो गए। आशूर का दिन आया, अब जहाँ बनी हाशिम की औरतें अपने बच्चों से ये कह रही हैं कि देखो आज शहादत का दिन है, बढ़ के हमला करना, अपने माँ के शीर को शर्मिंदा न करना। वहीं पर जनाब कमर भी अपने बेटे से कह रही बेटा जाओ, हम किस लिए इमाम के कदमों में आए थे, बेटा बढ़ो आगे जाओ इमाम पर अपनी जान को कुर्बान कर दो। जनाब बहब तलवार लेके मैदान में गए, जंग करते रहे, उसके बाद जब जख्मी हो गए, बदन से खून जारी हो गया, खेमे में वापस आए, माँ को सलाम किया, और सलाम करने के बाद पूछते अम्मा क्या तुम मुझसे राजी हो गई। इतना सुनना था माने का बेटा मैं तुझसे राजी कैसे हो जाऊंगी, मैंने जिंदा वापस आने के लिए नहीं भेजा था, अपनी जान को मौला हुसैन पर कुर्बान कर दे। ए करबला की माँ तुम पर सलाम, हर माँ ये दुआ करती है मेरा बच्चा सलामत रहे। ये करबला की माँ है जो कह रही है बेटा जाओ अपनी जान को मौला हुसैन पर कुर्बान कर दो। जज़ाकुम रब्बुकुम अरबा जज़ा। एक मरतबा जनाब बहब कहते अम्मा मैं तो आपसे रुखसत होने के लिए आया था, सलामे आखिर करने के लिए आया था, मैं जा रहा हूँ मौला हुसैन पर जान को कुर्बान करूंगा। ये गुफ्तगू हो रही थी, जनाब बहब की जौजा जिनका नाम हानिया था वो इस बात को सुन रही थी। एक मरतबा आगे बढ़ी और बढ़ने के बाद जनाब बहब के रास्ते में खड़ी हो गई, बहब जाने नहीं दूंगी, बहब जाने नहीं दूंगी। कहा क्यों। एक मरतबा माँ ने कहा बेटा जौजा की बात को मत सुनना, माँ की बात को सुनो, मौला हुसैन पर जान को कुर्बान कर दो। जौजा ने कहा अम्मा मैं बहब को जाने से थोड़ी रोक रही हूँ, अरे बहब से कुछ वादे लेना चाहती
चाहती हूँ, कुछ वादे लेना चाहती हूँ। वहब ने कहा जल्दी से बयान करो। कहा यहाँ पर नहीं, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के पास चलो, मौला हुसैन के सामने वादा करो। एक मर्तबा वहब जौजा को लेके चले, इमाम ने देखा, कहा वहब क्यों आए हो? कहा ये कुछ आपके सामने वादे लेना चाहती है। कहा सौजा वहब कौन सा वादा चाहती हो? कहा मौला पहला वादा तो ये मैं चाहती हूँ, पहली दरख्वास्त मेरी आपसे है, अरे वहब कत्ल हो जाएंगे, वहब कत्ल हो जाएंगे, उनकी शहादत के बाद हमारा कोई वारिस नहीं होगा, हमें बीवियों के साथ भेज दो, हमें जनाबे ज़ैनब के साथ भेज दो, ताकि हम लावारिस ना हो, हमारा पर्दा सलामत रहे। अरे नमाज कहती है, इमाम ने जब ये जुमला सुना, इमाम रोने लगे, ज़ौजा वहब जाओ ज़ैनब के पास भेज रहा हूँ। यानी इमाम ये बताना चाह रहे थे, ज़ौजा वहब अरे ज़ैनब के पास तो भेज रहा हूँ, लेकिन ज़ैनब की चादर भी सलामत नहीं रहेगी, सकीना के भी तमाचे मारे जाएंगे, ए ज़ौजा वहब हमारे खेमे भी जला दिए जाएंगे। और उसके बाद कहा दूसरी तमन्ना ये है कि वहब से कहो कि ये शहीद हो जाएंगे, ये जन्नत में चले जाएंगे, ये जन्नत में जाने के बाद मुझे भूल ना जाए, मुझे भी जन्नत में लेके जाए। इमाम ने कहा ज़ौजा वहब ये वहब से कहने की जरूरत नहीं है, अरे ये फरजंदे फातिमा तेरी जन्नत की जमानत लेता है, ए ज़ौजा वहब हुसैन तुझे जन्नत में लेके जाएगा। आज़ादारो जनाबे वहब वापस गए और जाने के बाद अब जंग शुरू हुई, और उसके बाद जब बहुत ज्यादा जख्मी हो गए, गिरफ्तार कर लिए गए, उसके बाद आपको शहीद कर दिया गया। अरे शहादत के बाद जालिमों ने एक जुल्म किया कि जनाबे वहब के सर को कलम करने के बाद अरे दरे खेमा पर वहब की माँ खड़ी हुई थी, वहब की जौजा खड़ी हुई थी, उनकी तरफ सर को फेंका, जौजा वहब ने सर को हाथ में लिया, अरे चेहरे को साफ करने लगी, जनाबे वहब के चेहरे को प्यार करने लगी। एक जालिम आगे बढ़ा, ज़ौजा वहब के सर पर वार किया, अरे मोमिना दुनिया से रुखसत हो गई, लो ज़ौजा वहब, अरे वहब का वादा पूरा हो गया, वहब भी जन्नत में जा रहे हैं, ए हानिया तुम भी जन्नत में चली गई, तुम्हें भी शहादत। الہی میں آپ کے صحابہ وابیہ ومالیہ وبنیہ پروردگار ہمارے ذکر کو قبول فرما، ہمارے گناہ میں کبیرہ و صغیرہ کو بخش دے، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، میرے محبوب دنیا میں جہاں جہاں بھی مومنین ذکر محمد و آل محمد علیہ السلام کر رہے ہیں، ان سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہماری ماں بہنوں بیٹیوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما، پروردگار جن ممالک کے اندر سختیاں ہیں آزاداری کی اجازت نہیں ہے، وہاں کے مومنین کی خصوصی حفاظت فرما، اے میرے معبود ہمارے علماء کے سائے کو ہمارے سروں پر محفوظ رکھ، مقامات مقدسہ کا تحفظ فرما، اس کرونا وائرس کی وبا کا جلد سے جلد خاتمہ کر دے، میرے معبود ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہم امام علیہ السلام کے اول انصار میں شمار کر، آمین رب العالمین، بحق محمد و آل محمد، ماتم حسن